क्या आपने कभी ऐसा टॉयलेट देखा है जो पानी के बजाय वेस्ट को जलाता है? ये इनकलाबी टॉयलेट बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि सीधा वेस्ट को जला देता है। इस्तेमाल करने से पहले एक खास वैक्स पेपर टॉयलेट में डालना होता है। फिर बिल्कुल आम टॉयलेट की तरह अपना काम करें। जैसे ही काम मुकम्मल हो जाए, ढक्कन बंद करें और स्टार्ट बटन दबा दें। वेस्ट और वैक्स पेपर नीचे 600 डिग्री सेल्सियस की गर्मी में जल जाते हैं और चंद मिनटों में राख बन जाते हैं। आप नीचे से राख निकालकर फेंक सकते हैं या इसे खाद के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तरीका पानी की भी बचत करता है। तो आप क्या पसंद करेंगे, एक बर्निंग टॉयलेट या परंपरागत फ्लश टॉयलेट?